नमस्कार दोस्तों, आज हम पनीर बिरयानी या पनीर पुलाव बनाना सीखेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें जो है कढ़ाई में पनीर डाल लेना है। तेल में या घी में आप इसे भून सकते हैं। अच्छे से भून लेने के बाद हमें एक कुकर में जो है घी डालना है, ऑयल डालना है, आपकी मर्ज़ी। सारे खड़े मसाले डाल लेने हैं, तेजपान, जीरा, प्याज डालना है, लहसुन डालना है, हरी मिर्ची डालनी है। आप जो भी खड़े मसाले डालना चाहे वो अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। टमाटर डालना है, सूखा धनिया के पाउडर, जो धनिया पाउडर होता है वो डालना है, लाल मिर्च पाउडर डालना है, हरी मटर डालनी है, गाजर डालनी है, पनीर डालनी है। अच्छे से जो है मिला लेना है और फिर इसमें जो है धुले हुए चावल हमें डालने हैं। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है उस हिसाब से आप चावल की क्वांटिटी रख सकते हैं। पानी डालना है और फिर हरे धनिया के पत्ते डालने हैं। कुकर लगा के 4 सीटी निकाल लेनी है। ये देखिए, हमारी पनीर बिरयानी या पनीर पुलाव तैयार हो गया है। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।